हेलो, गुड मॉर्निंग माय फ्रेंड। वेलकम टू नैनीताल जू। इन पंछियों को देखिए। ये पंछी है गोल्डन फ्रिजेंट। बहुत ही छोटे पंछी हैं। शायद आपको दिखाई भी नहीं दे रहे होंगे। लेकिन इनके अलावा एक पंछी है जो आपको ढंग से दिखाई देगा। गोल्डन फ्रिजेंट का ये वाला पंछी। कितना खूबसूरत पंछी है। कलाकारी देखिए इस पंछी की। वाओ, कितना ब्यूटीफुल पंछी है गोल्डन फ्रिजेंट। देखा आपने? ये तो था आपका गोल्डन फ्रिजेंट पंछी। ये सारे गोल्डन फ्रिजेंट ही भर रखे इनके। ये देखिए इस पंछी को आप। कितना प्यारा पंछी है। वाओ। हेलो। हेलो। इसके अलावा यहाँ भी गोल्डन फ्रिजेंट ही भर रखे हैं। हम्म, इन पंछियों को देखें, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। थैंक यू।